ये रक्षा आ गया था, रास्ता बंद था, इसलिए हमें वीडियो रोकनी पड़ी। अब कारीगर दोबारा स्टार्ट हो चुके हैं। ये रहा। ये साथ ही बिरयानी वाला खड़ा है। ये कचरा निकला है इसमें से। ये समसिंग का ऐसी है। क्या कैच करते हैं कारीगर। ये रास्ता इन्होंने बिल्कुल बंद किया हुआ है। आने जाने वाले बहुत ही परेशान हैं।